आज गा लो, मुस्कुरा लो, महफिलें सजा लो, कौन जाने कल कोई साथी छूट जाए। तो तुम आ रहे हो, अब के देखना है कुछ तुम्हें बात करने की हिम्मत आई या यूं ही छुप छुप कर देखते रहोगे। आ गए। मजा आ गया कल रात। really nice time in the mess. केशव,